अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आपके। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे सब। चले हम आज की रेसिपी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू करते हैं। आज मैं आपको स्टीम चिकन बनाना सिखा रही हूँ। इसके लिए आपको 4 टिक्के के पीस चाहिए होंगे। 2 मैंने ब्रेस्ट के पीस ले लिए थे और 2 थाइस के। इसके अलावा हमें 2 टेबलस्पून दही चाहिए होगा, 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, ज़ीरा पाउडर, 1 टीस्पून हरी मिर्चों का पेस्ट, 1 टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर, 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर, 1 टीस्पून काली मिर्च, हाफ़ टी स्पून नमक, 1 टीस्पून वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं और मिर्चें भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और गरम मसाला पाउडर है 1 टेबल स्पून और ये इसके साथ है आपका लेमन जूस 1 टेबल स्पून। तो चलें व्यूअर्स शुरू करते हैं हम। सबसे पहले हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लेते हैं। इसके बाद 2 टेबल स्पून दही डाल लेते हैं, हरी मिर्चों का पेस्ट, ज़ीरा पाउडर, ये मैंने भून के गरगरा सा पीस लिया था। इसके बाद ये हमारे सारे मसाले जाएंगे, गरम मसाला पाउडर, लाल मिर्च, नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से रख सकते हैं। लेमन जूस तो हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये व्यूज़ मैं भूल गई थी, ये लाल फूड कलर है, ये थोड़ा सा आप ऐड कर सकते हैं। इससे थोड़ा सा कलर जो है वो बहुत अच्छा सा हो जाता है। वैसे तो हर घर में डिफरेंट तरीके से बनता है स्टीम चिकन, तो मैं आपको अपने तरीके से बनाना सिखा रही हूँ। चलिए व्यूअर्स, मैंने इसको बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया। और मैं इसको पीसीस के ऊपर अच्छे से लगा लूँगी। और आपको बताना भूल गई थी, इन पीसीस को आपने कट्स लगा लेने हैं ताकि इसके अंदर तक जो है इसका मसाला चला जाए। ये ऐसे कट्स लगा लेने हैं आपने। इसका मैरिनेशन टाइम थोड़ा लंबा होता है, उसको आपने मैरिनेट करके 3 से 4 घंटे फ्रिज में रख देना है। अगर सर्दियों का मौसम है तो आप इसको नॉर्मल टेम्परेचर पे भी बाहर रख सकते हैं आप 3 से 4 घंटे। लेकिन अगर गर्मियाँ हैं तो इसको आप फ्रिज में रखेंगे। इस तरह से
अच्छे तरीके से। इस मैरिनेशन में नमक थोड़ा सा नॉर्मल तौर पे जो होता है थोड़ा सा ज़्यादा होगा, तो स्टीम तैयार होने के बाद इसका नमक जो है वो नॉर्मल रह जाएगा। थोड़ा से आप इसको चले व्यूअर्स, इसको हम कम से कम 4 घंटे फ्रिज में रख देते हैं। फिर मैं आपको आगे इसको कैसे स्टीम करना है इसका तरीका मैं आपको बताती हूँ। फिर चले नाजरीन, ये मैंने तकरीबन 4 से 5 घंटे इसको मैरिनेट करके रख दिया था। तो अब ये अच्छे से हो चुका है। तो आगे देखें, मैं इसको एल्युमिनियम फॉइल में रखूँगी। चारों पीसों को अच्छे से मसाला जो है वो मिक्स हो चुका है। मैं इसको रैप कर दूँगी अच्छे से। और ये मैंने देगची में पानी डाल के रख दिया था, और ये मेरे पास अभी स्टीमर नहीं है, तो ये इस तरीके से ये जाली है इसमें रख के और जो है उसको स्टीम कर सकते हैं इस तरीके से। और इसकी फ्लेम आपने कम कर देनी है, स्लो फ्लेम पे ये तकरीबन 45 से 50 मिनट तक इसको हम स्टीम करेंगे। कवर्ड करके रख देंगे इससे। तो इसका स्टीम होने का टाइम है 45 से 50 मिनट। तो चलें हम इसको देखते हैं ये स्टीम होने के बाद। ये नाज़रीन, ये स्टीम चिकन आपका रेडी है। देखते हैं कैसा तैयार हुआ है। खुशबू बहुत मज़े की आ रही है और ये बहुत टेस्टी तैयार हो गया। ये देखिए, ये बहुत अच्छा सा गल चुका है। ये देखिए, मैंने इसको
50 मिनट तक के लिए स्टीम किया था और ये बहुत अच्छा सा स्टीम हो चुका है। आप अगर चाहें तो इसको ऑयल में रोस्ट भी कर सकते हैं, अगर किसी को हेल्थ का इशू नहीं है तो। नहीं तो ये स्टीम तो ऐसे ही खाया जाता है। तो ये आज की मेरी रेसिपी स्टीम रोस्ट तैयार है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।